मेरा नाम दीपा देवी है। मैं मंडी पदर से बिलोंग करती हूँ और मैं अपने बारे में बताना चाहती हूँ। मुझे बवासीर थी, बहुत प्रॉब्लम थी और बवासीर 3 साल से थी और मैंने बहुत दवाइयाँ खाई, बहुत आयुर्वेदिक दूसरी दवाइयाँ भी ली, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और फिर मैंने वैदिक 9 लिया और उससे मेरे को बहुत फ़र्क पड़ा। पहले तो इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी कि मेरे से बैठा भी नहीं जाता था और मैंने सीट ली हुई थी बैठने के लिए और तब मैं काम करती थी। मैं टेलरिंग का काम करती हूँ और मेरे से बैठा नहीं जाता था। तो फिर मैंने देखा इसके साथ साथ मेरे को और भी प्रॉब्लम थी, सर्वाइकल और जो सांस की प्रॉब्लम। बहुत सर्दियों में तो ज़्यादा करे बहुत दिक्कत होती थी, चला भी नहीं जाता था चढ़ाइयों में। और आज मैंने जब वैदिक 9 फिर लिया, यूज़ किया और ली थी मैंने बवासीर के लिए और साथ साथ में मुझे इतना अच्छा रिज़ल्ट मिला इसका कि भाई मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी इसको यूज़ करें और जो हम लोगों को इतना अच्छा फ़ायदा हुआ तो आपको भी फ़ायदा होगा। धन्यवाद।